मम्मी चिकन मोमो नहीं है यहाँ पर, तो आगे चलते हैं। एक और पता नहीं कौन सा, वो इस लेन में देखने को नहीं मिलता। दूसरी फोटो बादल चल रहे हैं। अब और बनाओ घेरा आ रहा है। देखो बहुत डेंस है यार ये तो। पीछे की रोड आती है, गाड़ी आ रही है, रुक जाओ। गाड़ी उधर जा रही है, गाड़ी इधर आ रही है। जल्दी कितनी आती थी मुझे, जल्दी नीचे से नीचे से। माय गॉड, जाओ जल्दी मोमोज लो। क्या है मेरे पास चेरी बच्चा भी है मेरे पास। चांदनी मैं आगे लेके जाऊँ। अभी वीडियो भेजूंगा पापा को। ये हो रही है डलहौजी में झमाझम बारिश। Okay, so hey guys, I'm walking for like almost 15 minutes now. It's kind of like 2 kilometers walk from Dalhousie Mall Road to the resort that I booked for me and my family. Its name is Alps Resort. I don't really have a habit of walking that much, like that much. 2 kilometers, that is on a mountain. So it's quite a very mehnat wala kaam for me. Let's see how much time will I take to reach there. But I'm enjoying and I love it really. So let's see you later. Bye, take care. ये स्कूल है और स्कूल का नाम है BPS in Dalhousie। कुछ फ्रूट्स, Clear sky, pollution free. Seriously, we are back on our resort. कोशिश करी थी हमने कि हम पैदल आए, लेकिन नहीं आ पाए, कोई भी नहीं आ पाया। काजल के पैर सूल गए। तो मैं थक गई, मेरी फैमिली भी थक गई। Then my brother-in-law called our very cab, so it was easy for us to reach here. चलो then, let's talk later. जय यीशु, जय जय यीशु, जय प्रभु जय जय। याद आ जाता है मुझे दांत। जय
जब मुझे